बाबा। ये डराने वाली तस्वीरें हिमाचल प्रदेश की हैं। यहाँ बहने वाली ब्यास नदी ने विकराल रूप ले लिया है। बीते कुछ दिनों से लगातार हो रही तेज बारिश ने ब्यास नदी को लोगों के लिए आफत बना दिया। जिला के हालात अभी इस तरह के हैं, ये कंप्लीट डिजास्टर की स्थिति में हैं और सभी नदियां उफान पर हैं। बहुत ही ज़्यादा उग्र स्थिति है और बिल्डिंग्स, ब्रिजेस और पार्किंग एरियाज बहुत सारे जो जल में निमग्न हो चुके हैं। लेकिन हमने इवैक्यूएशन की बहुत अच्छी कार्रवाई की है। हमारी लोकल टीम्स और एसएचओस के साथ मिलकर हमने जहां जहां पर लोगों को खतरा है वहां से लोगों को हमने इवैक्यूएट किया। करीब 8 से 12 परिवार जो हैं उनके लोगों को हमने आज ही इवैक्यूएट किया और अभी भी इवैक्यूएशन की जो प्रक्रिया है वो जारी है। पिछले 24 घंटे की बात करें तो पूरे प्रदेश में ही रेनफॉल एक्टिविटी रिपोर्ट की गई है। मतलब अधिकांश क्षेत्रों में हैवी टू वेरी हैवी रेनफॉल रिपोर्ट की गई है और सिवाय किन्नौर के जो शेष डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे जो मैक्सिमम स्टेशन पे मतलब देखिए मॉडरेट रेनफॉल है और साथ में हैवी टू वेरी हैवी बहुत स्टेशन से भी रिपोर्ट की गई है और ऊना से एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल भी रिपोर्ट आई है 228 mm। वहीं अगर और बाकी डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो कसौली में देखिए 172 आई है हमारे पास रेनफॉल, नंदेड़ में 163 mm जो वेरी हैवी कैटेगरी में है। देखिए मतलब स्कैटर्ड टाइप ऑफ एक्टिविटी हुई है हैवी टू वेरी हैवी रेनफॉल प्रदेश में पिछले 24 घंटों में। हिमाचल प्रदेश में बारिश के कहर से कम 5 लोगों के मरने की खबर है। ब्यास नदी के वेग में कई घर, छोटे पुल और सड़कें बह गईं। इतना ही नहीं, चंडीगढ़ मनाली नेशनल हाईवे 3 भी इसकी चपेट में आ गया। कई जगह लोगों को ब्यास नदी के ऊपर तार के सहारे लटका कर बचाया गया। मौसम विभाग ने हिमाचल प्रदेश के 12 में से 10 जिलों में रेड अलर्ट जारी किया है। वहीं राज्य के मुख्यमंत्री ने लोगों को घरों में ही रहने की सलाह दी है। सभी प्रदेशवासियों से एक बार फिर मैं अनुरोध करना चाहता हूं कि वो अगले 24 घंटे तक अपने घरों में रहें, क्योंकि बहुत तेज़ बारिश होने की संभावना अगले 24 घंटों में है। हमने आपदा से निपटने के लिए 3 नंबरों को जारी किया है। ये नंबर है 1100 नंबर, 1070 नंबर, 1077 नंबर, यानी कि 1100, 1070, 1077। और इन नंबरों पर आप कॉल करके जो भी कोई व्यक्ति आपदा में फंसा उसकी जानकारी आप इन नंबरों के माध्यम से हमारे माध्यम से पहुंचा सकते हैं। मैं भी 24 घंटे आपकी सेवा के लिए उपलब्ध हूं। मेरा टेलीफोन 24 घंटे आपके लिए खुला रहेगा। इस आपदा की घड़ी में मैं सभी विधायकों से एक बार फिर अनुरोध करना चाहता हूं कि वो अपने विधानसभा क्षेत्र में रहें। लोगों पर जो विपदा आई है उसमें उनका सहयोग कर रहे हैं और जो नुकसान हुआ है नुकसान की भरपाई के लिए भी आप लोगों के साथ सहयोग करें। जो लोग अभी फंसे हुए हैं हमारी सरकार उनको निकालने का प्रयास कर रही है। 14 के करीब इस आपदा में लोगों की जान गई है। मेरा सभी से एक बार फिर प्रार्थना है कि हिमाचल प्रदेश में इस विपदा की घड़ी में सभी प्रदेशवासी एकजुट होकर सरकार का सहयोग करें और अगले 24 घंटों में घरों में ही बने रहें, क्योंकि अधिक तेज आंधी और बारिश की संभावना है। ब्यास नदी हिमाचल प्रदेश से बहते हुए पंजाब में जाती है। पंजाब के जिन इलाकों में यह नदी जाती है वहां भी इसका प्रकोप देखने को मिल रहा है। वहीं कई जगह बारिश की वजह से जल जमाव हो गया है, जिससे लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। चंडीगढ़ में 300 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश दर्ज की गई है। इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट कहती है, आईएमडी कहती है कि इतनी बारिश आज तक यहाँ चंडीगढ़ में रिकॉर्ड नहीं हुई है। 300 से ऊपर, 300 मिलीमीटर से ऊपर जो है बारिश यहाँ रिकॉर्ड हुई है। वाटर लॉगिंग हुई, सारे ही शहर में काफी ज्यादा वाटर लॉगिंग हुई। साथ में कई जगह पे जैसे 14-15 का डिवाइडिंग रोड है, ऐसे बहुत सारे जगह पे सड़क जो है वो धंस गई। जी, काफी जगह पे शहर में धंस गए। काफी हमारी वाटर पाइपलाइंस जो है उसका नुकसान हुआ है। कई जगह पे सीवरेज पाइप जो है धंस गई है। जो हमारा
भाखड़ा मेन लाइन से जो 4 वाटर सप्लाई की पाइप्स आती है, उसमें से एक पाइपलाइन जो है वो पूरी तरह जो है क्षतिग्रस्त हो गई है। लेकिन इन सभी चीजों के बावजूद कॉरपोरेशन ने 3 इमरजेंसी कंट्रोल रूम सेटअप करते हुए 18 क्विक रिस्पांस टीम्स जो है वो हमने अपने सारे ऑफिसर्स के बनाए, जिसमें ना सिर्फ पब्लिक हेल्थ के बंदे थे बल्कि बीएनआर के बंदे, हॉर्टिकल्चर के बंदे, क्योंकि कहीं पेड़ गिर जाता है, कहीं मलबा फंस जाता है, फायर के हमारे बंदे और एमओएच विंग के हमारे बंदे, ऐसे सारे देके हमने 18 टीमें बनाई एंड लगातार 24 घंटे राउंड द क्लॉक काम करते हुए अभी जस्ट मैं पूरे शहर का दोबारा दौरा करके आई हूं। सवेरे से हम सारे ऑफिसर्स फील्ड में ही थे, तो अब काफी हद तक वाटर लॉगिंग जो है वो रिसीड हो चुकी है। मौसम विभाग ने हिमाचल प्रदेश के सोलन, ऊना, मंडी, शिमला और धर्मशाला में भारी बारिश की संभावना जताई है और कई जगह रेड अलर्ट जारी किया है। मौसम के बहुत खराब होने पर मौसम विभाग रेड अलर्ट जारी करता है। इसमें प्रशासन को तुरंत सक्रिय होने का संकेत मिलता है। ऑरेंज अलर्ट मौसम के खराब होने पर जारी होता है और इसमें प्रशासन को तैयार रहने का इशारा मिलता है। वहीं येलो अलर्ट प्रशासन को सतर्क रहने के लिए कहता है।